तो भाइयों, ये पता नहीं कौन सा ये पक्षी है, मेरे को पता नहीं है बिल्कुल भी। देखो इसका शेप, देखो इसका पंख, देखो बिल्कुल पत्ते के जैसा है। अगर किसी को पता है इसके बारे में तो प्लीज़ कमेंट बताएं, क्योंकि मेरे घर पे मेरे रूम में काफ़ी दिनों से पड़ा हुआ रह रहा है। रोज़ खाना खाता है, पानी पीता है और ऊपर जाके उड़ के पूरा गांव भर चक्कर लगा के फिर आके मेरे रूम में सो जाता है। देखो कितना बढ़िया है, वाह। देखो क्या कर रहा है, पुशअप भी मारता है बेचारा, इतना अच्छा है। देख सकते हैं गाइस, ये कौन सा पक्षी है मेरे को पता नहीं है। ये बोल रहा है मेरे को भूख लगा है, देखो मुंह चला रहा है, कितना अच्छा है। सो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में एक शब्द इसके लिए ज़रूर बोलना। थैंक यू।